शिक्षण हा एक राजमार्ग है शिक्षण के आयुष्या बदलो और कोलंबिया विश्वविद्यालय ने एक सूची जारी की थी विश्व के बुद्धिजीवियों की सब बुद्धिजीवियों की जारी की थी जिसमें पहले नंबर पर आदरणीय बाबा साहब आंबेडकर का नाम था सर्वप्रथम सर्वांना महामानव भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांच्या एकशे तेहतीसव्या जयंतीनिमित्त सर्वांना शुभेच्छा आणि सेंट झेवियर्स से कॉलेज मुंबईमध्ये आता डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांची एकशे तेहतीसावी जयंती उत्साहात साजरी होत आहे आणि त्याची पूर्वतयारी आम्ही सगळे कामगार बंधू करत आहोत चला तर जयंतीला सुरुवात करूया

उद्या होणार आहे चौदा एप्रिल रोजीच्या डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांच्या जयंतीच्या कार्यक्रमात एकशे तेहतीस सव्या बाबासाहेब आंबेडकर यांच्या जयंतीच्या समारंभात आपण इथे जमलेलो आहोत तर तमाम उपस्थितांना प्रथम बाबासाहेब आंबेडकर यांच्या एकतीस एकशे तेहतीसाव्या जयंतीच्या हार्दिक शुभेच्छा आणि मी सर्वांचे हार्दिक स्वागत करतो कॉलेजचे प्राचार्य डॉक्टर राजेंद्र शिंदे यांना विनंती करतो की आपण इथे येऊ प्रज्वलन करा डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर साहब के साथ मेरे दो तीन रिश्ते बनते हैं पहला रिश्ता बनता है कि डॉक्टर साहब के पिताजी ब्रिटिश आर्मी में, में काम करते थे और महू मिलिट्री हेडक्वार इंदौर के पास उनका जन्म हुआ था और उनके पिताजी सेना में काम करते थे तो एक सैनिक सैनिक पुत्र होने के नाते मेरा उनके साथ एक रिश्ता बनता है और दूसरा रिश्ता बनता है कि डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर ने जब यहाँ से एफ कॉलेज से मुंबई विश्वविद्यालय से बी ए किया उसके बाद उन्होंने कोलंबिया विश्वविद्यालय से एम ए और पी एच डी की उसके बाद उन्होंने लंडन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से आगे की पी एच डी के अवा और लॉ की पढ़ाई की तो डॉक्टर अंबेडकर साहब ने आठ साल का जो कोर्स था वो दो साल और तीन महीने में पूरा कर दिया था और उसके लिए आमतौर पर डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर अठारह घंटे पढ़ाई किया करते थे और इस पढ़ाई के लिए उन्होंने बीस इक्कीस घंटे पढ़ाई करना शुरू किया और तब जाके उन्होंने आठ साल का कोर्स महीने में पूरा किया और डॉक्टर साहब की अपनी एक वैयक्तिक लाइब्रेरी हुआ करती थी पर्सनल लाइब्रेरी जिसमें पचास हजार से अधिक पुस्तकें हुआ करती थी और ये दुनिया की सबसे बड़ी वैयक्तिक लाइब्रेरी थी दुनिया की सबसे बड़ी वैयक्तिक पुस्तकालय था जिसमें 50 हजार पुस्तकें थी तो आप इस बात से अनुमान लगा सकते हैं कि किसी व्यक्ति को डॉक्टर अंबेडकर बनने के लिए कितनी पढ़ाई करनी पड़ती है और कितनी पुस्तकों का सामना करना पड़ता है और कोलंबिया विश्वविद्यालय ने एक सूची जारी की थी विश्व के बुद्धिजीवियों की 100 बुद्धिजीवियों की एक सूची जारी की थी जिसमें पहले नंबर पर आदरणीय डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर का नाम था उसमें मजे की बात यह है कि अल्बर्ट आइंस्टाइन जिन्हें ऑल टाइम ग्रेट साइंटिस्ट कहा जाता है उनका नाम जो है बाद में आता है पहले डॉक्टर अंबेडकर साहब का नाम आता है और अगर डॉक्टर अंबेडकर साहब ने महानी के अलावा या भाषाओं के अलावा या सामाजिक विज्ञान के अलावा अगर उन्होंने तो प्योर साइंस में पढ़ाई की होती तो मुझे लगता है कि अल्बर्ट आइंस्टाइन से ऊपर उनका उनको उन्हीं तो को कहा जाता ऑनलाइन टाइम ग्रेट जैसे तो डॉक्टर साहब को साठ से अधिक विषयों की जानकारी थी और उन्होंने नौ से अधिक भाषाओं के जानकार थे और अठारह से अधिक उन्होंने पुस्तकें लिखी थी और बत्तीस से ज्यादा उनके पास डिग्रियां थी तो ऐसे आदरणीय डॉक्टर अंबेडकर साहब को याद करते हुए हमें बड़े गौरव का अनुभव हो रहा है कि पूरी दुनिया में जो उनका बुद्धिजीवियों में सबसे पहले डॉक्टर अंबेडकर साहब का नाम आता है और जहां तक भाषाओं का प्रश्न है जब आजादी के बाद पहले लॉ मिनिस्टर थे अंबेडकर साहब को जब राजभाषा को बनाने का प्रश्न आया तो गांधी जी ने कहा कि हिंदी को हिंदुस्तानी को हिंदी और उर्दू को मिलाकर हिंदुस्तानी को राजभाषा बनाएंगे लेकिन डॉक्टर अंबेडकर साहब का क्या था कि हम संस्कृत को हमें राजभाषा साहब संस्कृत पाली मराठी हिंदी अंग्रेजी फ्रेंच पर्शियन जर्मन और नौ भाषाओं के जानकार थे तो उन्होंने कहा तो कि संस्कृत को बनाया जाना चाहिए लेकिन उनकी बात नहीं मानी गई क्योंकि जो संविधान राजभाषा कमेटी थी उसमें जो ज्यादा सदस्य थे उन्होंने हिंदी के लिए वोट किया था तो ये ऐसे आदरणीय डॉक्टर बाबा साहब जिन्होंने कालमार्क्स उनकी जो आ, प्रतिमा लगाई गई है लंदन में संग्रहालय में काल मार्क्स की बाजू में लगाई गई है काल मार्क्स के बगल में लगाई गई है तो काल मार्क्स का जो सिद्धांत था समता मूलक समाज का निर्माण करना था समाज में कोई ना बड़ा हो ना कोई छोटा हो न कोई अमीर हो न कोई गरीब हो ऐसे ऐसा सिद्धांत काल मार्क्स का था द्वंद्वात्मक भौतिकवाद का सिद्धांत कहलाता है तो जो सिद्धांत उन्होंने किताब लिखा था ने उसको कार्य रूप देने के लिए आदरणीय डॉक्टर ने भारतीय संविधान में लिखित व्यवस्था कर दी ताकि आने वाली पीढ़ियां अगर, अगर अपने से से तो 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 के के कुछ काम करेंगे तो उन्होंने पूरी जिंदगी जो है आ, और मजे की बात यह है कि दो बार लोकसभा का चुनाव लड़ा उन्होंने दोनों दो बार दो वो हार गए हमारे देश में यही होता है कि जो बुद्धि बुद्धिजीवी वर्ग होता है बुद्धिजीवी लोग होते हैं जो इंटेलेक्चुअल्स होते हैं उनको कोई जिताता नहीं है कैसे लोग जीतते हैं आपको पता है तो ऐसे में डॉक्टर साहब ने जो भी 18 पुस्तकें लिखी हैं, वो आने वाली पीढ़ियों के लिए हम सब के लिए और उन्होंने 18-18 घंटे काम किया पढ़ाई की और इतने अधिक विषयों के जानकार थे तो उन्होंने जो भी किया शिक्षा के क्षेत्र में वो हम सब शिक्षकों के लिए भी एक प्रकाश स्तंभ की तरह है और उन्होंने यही नारा किया कि शिक्षित हो और संगठित बनो और और जो है संगठित बनो और अंत में संघर्ष करो इस तरह उन्होंने उद्गम शरण कक्षा धम्म शरण गच्छा संगम शरण गच्छा का नारा दिया और ये जो तो है वो जानते थे कि संगठन में क्या शक्ति होती है और आज हम देखते हैं कि संगठन में जो संगम शरण गच्छा की जो बात है वो संगठन में कितनी शक्ति होती है ये बात डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर को बहुत अच्छी तरह से पता थी आपने मुझे बोलने का अवसर दिया बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद जय जै भारत जय महाराष्ट्र He might even be better than Einstein. But I am very happy he did not take science. Because of the pure science, we cannot be happy about that. Why am I happy? Because he woke us up on our social scum. We need to be woken up for our social scum. If we take taken science, you will better be better than Einstein, but we would not be woken up. Like Marx would not at Marx is well known all over the world as one who classed as an important category. And he sometimes weeks university and he has chosen to speak on uh, disruption in social science research and a so like paradigm. I think uh, you know, social science research in India and across the world very often it tends to remain at the level of description sometimes it may elevate itself to the level of theory but very few will get to advocacy advocacy will be a bad word as well but not he was very clear about In this case, we need to pass the with uh, So, you know, that aspect of inclusion, whether it's class, whether it's caste, whether it's the environment, if we can bring in this dimension of inclusion, I would like to praise a lot of students, we invite that value which we like to push We can have advocacy on the basis of exclusion, the basis of irony, it, we do, we on the basis of hierarchy. That is essentially what we need to do. We need advocacy on the basis of. I thank all those who have organized this. Uh, it was a good job, reminding us also of the values of our country. And I wish you a happy memorial. नमस्कार सगळ्यांना आदरणीय डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर भारतरत्न बाबासाहेब आंबेडकर यांच्या जयंतीनिमित्त शुभेच्छा भगवतिह सर आणि फादर किंवा यांनी बाबासाहेबांच्या जीवनाबद्दल सुंदर सुंदरित्या समाज समराईज केलं त्याच्यानंतर मी आणखी काही का जास्त बोललो पॅरेग्राफ कुठेतरी आणि तो पॅरेग्राफ त्यांच्या कार्याबद्दल एक समरी आहे स्वतंत्र भारताचे पहिले कायदे मंत्री भारतीय संविधानाचे शिल्पकार भारतीय न्यायशास्त्रज्ञ अर्थशास्त्रज्ञ राजनितीज्ञ तत्वज्ञ समाज सुधारक पत्रकार वकील दलित बौद्ध चळवळीचे प्रेरणास्थान आणि भारतीय बौद्ध धर्माचे पुनरुज्जीव प्रचंड बुद्धिमत्ता समाजासाठी असीम त्याग करणारे दलित समाजाला हक्क मिळवून देणारे महाडचा सत्याग्रह मनुस्मृतीचे ग्रहण मंदिर सत्याग्रह शेतकऱ्यांचा कैवारी गोलमेज परिषद पुणे करार स्वतंत्र मजूर पक्ष बहिष्कृत हितकारिणीची कारिणी सभेची स्थापना दलित शिक्षण संस्थेची स्थापना पीपल्स एज्युकेशन सोसायटी कॉलेज त्याची स्थापना महिलांसाठी कार्य स्वातंत्र्य लढ्यात सहभाग मजुरांसाठी कार्य अशा कितीतरी गोष्टी बाबासाहेब आंबेडकरांनी त्यांच्या जीवनात आपल्यासाठी केल्या त्यांच्या या कार्यास माझा प्रणाम आणि परत एकदा तुम्हाला सगळ्यांना शुभेच्छा थँक्यू बरेचसे आपण एक्सक्युजेस देऊ शकतो आपण एखादं कार्य करायचं असेल तर आपल्याकडे बऱ्याचशा गोष्टी अशा असतात की हे कार्य का होऊ नये हे याची आपल्याकडे यादी जर आपण थोडा विचार केला तर त्यांचीच प्रेरणा घेऊन ही सर्व कार्य जे आपल्याला करायची आपल्या पर्सनल आयुष्यामध्ये तर ती करण्यासाठी काय आपल्याला करायला लागेल काय संघर्ष करायला लागेल आणि त्याची तयारी आपल्याकडे आहे का हा जर आपण विचार केला तर नक्कीच घेऊ शकतो आपणही तितक्याच पद्धतीने आपल्या स्वतःच्या आयुष्यामध्ये बदल घेऊ शकतो आणि शिक्षण हा एक खरच राजमार्ग आहे शिक्षणाचा अवलंब केल्यामुळे आपल्या आयुष्यात आणि आपल्या भीडच्या आयुष्यात किंवा आपल्या बिकट जणांच्या आयुष्यामध्ये नक्कीच हा एक पॉझिटिव्ह बदल मिळू शकतो तर मी सर्वांना आंबेडकर जयंती